अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत आफियत के साथ होगा। ये इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल उर्दू का पार्ट नंबर 22, पार्ट नंबर 22 इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल शुरू करेंगे। इससे पहले के 21 पार्ट अगर आपने नहीं देखे तो जो वीडियो का टाइटल नेम उस पर आप क्लिक करें, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा, वहाँ पर आपको तमाम वीडियो के जो लिंक्स है, तमाम पार्ट्स वो वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो आइए इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि उर्दू सीखना बहुत ज़रूरी है आज के दौर के लिए। हर किताब मतलब के ट्रांसलेशन में नहीं मिलती, और अगर आप अभी तक इतने पार्ट देख चुके हैं फिर भी अगर कोई आपको परेशानी आ रही है समझने में या पढ़ने में तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। आइए इंशाअल्लाह इसमें तामीर अदब हिस्सा अव्वल ये ख़त्म भी हो जाएगी इंशाअल्लाह करीब, और दूसरी किताब भी शुरू कर दी जाएगी। और ये जो किताब है वो PDF में आपको इंशाअल्लाह वही वीडियो के टाइटल पर आप क्लिक करेंगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, वहाँ पर से आप किताबों को भी डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके अलावा आप इस चैनल पर मदनी कायदा जो कि अल्हम्दुलिल्लाह दुरुस्त तरीके से मखारिज के साथ सिखाया जा रहा है, ठीक है, मदनी कायदा भी सीख सकते हैं दुरुस्त तरीके से मखारिज के साथ। और इसके अलावा आप मस्जिद और दरगाह की वीडियोस भी इस चैनल पर देख सकते हैं। आइए उर्दू का पार्ट नंबर 22 इंशाअल्लाह ज़वजल शुरू करते हैं। और इसके साथ साथ हमें इसमें मालूमात भी मिलेगी, सीखने भी मिलेगा, उर्दू पढ़ना भी आ जाएगा और कुछ बातें जानने भी मिलेगी, इसलिए हमें सीरियसली हो जाना है। और जो पार्ट हम देखने में मिस कर दिए उनको भी अच्छे से देख लेना है। समझना है तो आप कॉमेंट करें, इंशाअल्लाह मैं ज़रूर जवाब दूंगा। आइए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इस्लामी तालीम, ठीक है। आइए हम पढ़ते हैं। अल्लाह एक है, पाक और बेऐब है, रहमान, मन्नान, खालिक, राजिक, कय्यूम, कुद्दुस, गफ्फार, जब्बार, सत्तार। ये सब अरबी था इसलिए आसानी रहेगी, एराब लगा होता है ज़बर ज़ेर पेश तो हमें ज़्यादा मुश्किल नहीं होती। ये सब ख़ास अल्लाह ताला के नाम हैं, ज़्यादा है ना ये इसलिए हैं लाए गए, वरना एक होता तो है, ठीक है। इन सब नामों का अदब हर मुसलमान, देखिए मुसलमान कैसे मीम है और ये सीन कभी इस तरह भी लिखा जाता है, बिल्कुल लंबा इसको खींच दिया जाता है, सो से नहीं होते, मुसलमान पर फर्ज है। इनमें कोई नाम किसी इंसान के लिए बोलना हलाल नहीं। अगर किसी शख्स का नाम अब्दुर्रहमान हो तो खबरदार कभी, काफ फिर बी, कभी उसको रहमान न कहना, बल्कि बे लाम और का, काफ और हा, बल्कि अब्दुर्रहमान ही कहना। यानी कुछ सीखने भी मिल रहा है और कुछ जानने भी मिल रहा है, ठीक है। अल्लाह ताला को, यानी अब अगर आप उर्दू आपको आ रहा है फिर भी आप ये सुन सकते हैं, कुछ ना कुछ जानने मिल जाएगा। अल्लाह ताला को भगवान, ठीक है, देखिए भगवान, बे हा गाफ, भगवान, परमात्मा, प्रभु या ईश्वर कहना जायज़ नहीं। आप अगर थोड़ा मतलब के कन्फ्यूज हो रहे ये लिखा हुआ इसको पढ़ने में तो आप पाउज करके या पीछे जाकर इसको रिपीट भी कर सकते हैं। मैं अगर ज़्यादा रिपीट करूँगा तो फिर वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। आइए आगे। प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ताज़ीम और मोहब्बत ईमान की जड़, जिमड़े जड़ है। बैठते, देखिए पहले हमें नुक्ते सब हमें पहचानना है ना, बे का नुक्ता नीचे, फिर या बे, फिर टे और हाँ मिल गया तो ठ, बैठ, फिर ये ता और या, बैठते, उठते, ठ, उठते, या रसूल अल्लाह, या नबी अल्लाह कहा करो, ठीक है। हमें भी चाहिए कि जब उठे बैठे तो इन नामों को पुकार लिया करें। इंशाअल्लाह जो अगर हम बैठते बैठते गिनने वाले थे तो हो सकता है इस नाम की बरकत से बच जाए। आइए आगे। प्यारे हबीब को पुकार, प्यारे नबी का नाम ले,
दामने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में आ, पाए रसूल थाम ले सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह ये जो उर्दू का पार्ट नंबर 22 हो चुका, इसको आप दोबारा भी सुनिए, से बारह सुनिए। अगर कोई परेशानी आ रही है समझने में तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। इंशाअल्लाह अगला जो पार्ट है पार्ट नंबर 23 अगली वीडियो में ज़रूर सुनें।